ये मित्सुबिशी की एसी है जो अभी इंस्टॉल किए हैं, जो अभी ये चल नहीं रहा था। मुझे लगा कनेक्शन कोई इशू है, बट कनेक्शन ओके था। यहाँ पर देख सकते हैं एक फ्यूज है, ये फ्यूज काम नहीं कर रहा था, ठीक है, और इसको न्यूट्रल सही से मिल नहीं रहा था। तो देखिए अभी हम डायरेक्ट अभी लगा दिए हैं, जो चल रहा है अभी टेपिंग कर देंगे। अभी हम टेस्टिंग मोड में लगाए हैं, चेक कर रहे हैं, और 8 एम्पियर दिया है, ठीक है, जो ले रहा है 6 से 7 एम्पियर। तो धीरे धीरे अभी आ जाएगा, या हो सकता है इसमें गैस की इशू हो। अभी स्टार्ट किए हैं, बस यही एसी इंस्टॉल किए हैं, ये चल रहा है प्रॉपर। चल नहीं रहा था तो ऐसा लगा कि मतलब क्यों ऑन नहीं हो रहा है, मुझे लगा वायरिंग में प्रॉब्लम है, किस में है, बट इसमें हम कंडक्टर का इशू सोच रहे थे। बट हमने चेक किया फ्यूज को, तो उसमें कंटिन्यूटी नहीं बज रही थी ऑफ मोड में। तो अभी देखें तो डायरेक्ट किए, देखिए चल गया, ठीक है। अभी देखिए ये अभी इस मल्टीमीटर से काम चला रहे हैं। मेरे बड़े वाले डिजिटल मल्टीमीटर ख़राब हो गए हैं, जो अभी इससे हम काम चला रहे हैं। देख सकते हैं ये कनेक्शन होती हैं मित्सुबिशी के। ये इंडोर की सप्लाई है, जो यहाँ से इंडोर की दी जाती है, और ये आपका रिटर्न सप्लाई, ये सीपी है, ये सीपी है, और ये न्यूट्रल है, ये फेस है। ये इंडोर का सप्लाई है, इंडोर आउटडोर का ये कनेक्शन। अभी इंडोर ऑन कर दिए हैं, देखिए यहाँ पर। और अभी इंडोर पैक नहीं किए, ग्रिल ठंडा हो रहा है, काफ़ी टाइम लग गया, सर्विस करके इंस्टॉल किए हैं। देख सकते हैं कैसा इंस्टॉल हुआ है, पड़े हुए हैं, ठीक है, काम अब डन है।